माय डियर फ्रेंड्स, आज मैं आपको खांसी के लिए एक बहुत ही अचूक उपाय बताने जा रही हूँ जिसे आप घर पे बना सकते हैं। पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे ठीक हो जाती है। इसके लिए आपको चाहिए गुड़, अदरक जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है, अदरक है, इसका हम रस निकाल लेंगे। ये देखो, मैंने अदरक का रस निकाल लिया है। अब इसको गुड़ के बीच में डाल देंगे। रख दिया मैंने। अब इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। हल्दी जो है एंटीसेप्टिक होती है। खांसी की वजह से जो हमारे गला पकसा जाता है वो ठीक हो जाता है इससे। अब हम इसको गुड़ को अच्छे से पका लेंगे। देखो, हमारा ये पक गया है। अब इसे एक डिब्बी में डाल के रख लेंगे। ठंडा हो जाएगा तो और इसे बच्चों को इतना दिन में 2 बार और जो बड़े हैं वो दिन में 3 बार ले सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, इसके बाद पानी नहीं पीना है। अगर आपको ये मेरी रेमेडी पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। ओके, बाय।